डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो लेक्चर का टॉपिक है हमारा लेटर्स की साउंड। जो 26 लेटर्स हैं ए से जेड तक, उनकी साउंड्स। अक्सर स्टूडेंट्स को लगता है कि हमें सब साउंड्स पता है, बट ऐसे होता नहीं है। 10 में से 9 स्टूडेंट्स को साउंड्स पता नहीं होती। आप लोग कहेंगे कि क्या कह रहे हैं सर। मैं एक टेस्ट देता हूँ आप लोगों को छोटा सा। ये देखिए, ये वाला एक लेटर है और ये वाला एक लेटर है। अब स्टूडेंट्स को क्या लगता है कि ये भी वो है और ये भी वो है। ठीक है, ऐसे नहीं है। असल में डिफरेंस है, एक बहुत बड़ा डिफरेंस है दोनों के अंदर। या एक दूसरे वाला लेटर है ये, इसे स भी पढ़ते हैं और को भी पढ़ते हैं। कब सो पढ़ना है और कब क पढ़ना है, अक्सर स्टूडेंट्स को इसमें कंफ्यूजन होता है, पता नहीं होता है उन्हें कि एक छोटा सा रूल है, तो वो रूल क्या है। या एक नेक्स्ट वाली एग्जांपल लेते हैं हम लोग, ये वाली। इसकी आवाज़ गो भी आती है और जो भी आती है। ठीक है, जैसे यहाँ पर GO गो कहेंगे आप, लेकिन यहाँ पर GYM जो कहेंगे। क्या रूल है जो ये तय करता है, जो डिसाइड करता है कि इसे स कब पढ़ना है, क कब पढ़ना है, इसे ग कब पढ़ना है या ज कब पढ़ना है, या इन दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है। ठीक है, तो आज की जो हमारी वीडियो लेक्चर है, इसमें हम लोग जो 26 लेटर्स हैं, अल्फ़ाबेट्स जिन्हें कहते हैं हम लोग, उनकी साउंड्स को डिस्कस करेंगे, पढ़ेंगे और ऐसे कंसेप्ट क्लियर करेंगे कि आगे कभी भी किसी भी साउंड को लेकर आप लोगों में मतलब गलती का चांस ना रहे, पॉसिबिलिटी ना रहे। अगर आप स्पेशली इंग्लिश रीडिंग कर रहे हैं, तब कोई ये ना कहे कि भाई तुम यहाँ पर चूक गए, यहाँ पर गलती हो गई। ठीक, तो दोस्तों स्टूडेंट्स, स्वागत है आप लोगों का JEFY जावेद इंग्लिश फॉर यू इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल में। हम लोग जो सीरीज पढ़ रहे हैं JEFY फ्री स्पोकन इंग्लिश कोर्स, यहाँ पर हम लोग स्पीकिंग इंग्लिश सीख रहे हैं। इससे पहले की लेक्चर्स अगर आप लोगों की मिस हुई है तो चैनल पर आप लोगों को एक प्लेलिस्ट मिलेगी, JEFY फ्री स्पोकन इंग्लिश कोर्स। तो पहले के जो लेक्चर्स है आप लोग वहाँ पर देख सकते हैं। उससे फ़ायदा क्या होगा कि आगे की जो वीडियोज़ हैं आप लोगों को बहुत अच्छे से, बहुत आसानी से समझ में आएंगी। क्लियर। चैनल हमारा, मैं ये नहीं कहता कि इसे अभी सब्सक्राइब कीजिए, आप लोग वीडियो एंड तक देखिए। अगर आपको लगता है कि चैनल स्पेशल है, यहाँ पर आपको इंग्लिश की डिटेल्ड इन्फो मिलती है, इन्फॉर्मेशन मिलती है, तब एंड में आप लोग डिसाइड कीजिए सब्सक्राइब करना है, बेल नोटिफिकेशन दबाना है या नहीं दबाना है। ओके, सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम लेट्स गेट इनटू द वीडियो। तो सबसे पहले V और W, जहाँ से हम लोगों ने वीडियो की स्टार्ट की है, वो देखते हैं हम लोग। ये वाला हो गया V और ये वाला हो गया W। ठीक है, जनरली स्टूडेंट्स को लगता है कि ये भी वो इस तरह से पढ़ा जाता है और ये भी वो इस तरह से पढ़ा जाता है, पर दोनों में एक डिफरेंस है। मैं बताता हूँ आप लोगों को। V से एक वर्ड लिखते हैं हम लोग वीनस, और W से एक लिखते हैं वाव। ठीक है, अब ये वाला जो लेटर कहेंगे आप लोग V, तो यहाँ पर क्या होता है, आपके जो लोअर टीथ हैं वो अपर लिप्स से मिलते हैं। ठीक है, आपके जो नीचे के दांत हैं वो ऊपर के होठ से मिलते हैं और आप कहते हैं वी, जैसे वेनस, वेनस इस तरह से। ऐसे कहने में क्या होता है, वो के साथ थोड़ा सा साउंड आता है हो का। ठीक है, प्योर वो नहीं कहते आप कहते हैं वेनस, वेलोसिटी, वॉल्यूम, इस तरह से। ये वाला जो है वो, यहाँ पर क्या होता है, आपके जो अपर लिप्स हैं और जो लोअर लिप्स हैं वो सर्कुलर बनते हैं, गोल बनते हैं। ठीक है, जैसे ये वाला साउंड बोलने में आपको कहना पड़ेगा वाव, वाव। तो जो लिप्स हैं वो सर्कुलर बनते हैं, याद रहेगा आपको। W में, इस साउंड में लिप्स सर्कुलर होते हैं। V में, इस साउंड में जो आपके अपर लिप्स हैं वो लोअर टीथ को टच करते हैं, जैसे वेनम इस तरह से, और हल्के से हो की यहाँ पर साउंड क्रिएट होती है, बनती है। ठीक है, अभी अगर आप कुछ वर्ड्स बोलकर देखते हैं, 5 वर्ड्स इससे और 5 वर्ड्स इससे, और अपने आप को आप लोग सुनते हैं, तो आपको डिफरेंस समझ में आएगा कि अब तक आप क्या गलती करते थे। यही छोटी छोटी चीज़ें अगर हम लोग ध्यान दें तो अच्छे प्रोनाउंसिएशंस की तरफ हमें ले जाती हैं। ठीक है, अगले वाला लेटर देखते हैं हम लोग। यह है A। ठीक है, अब अक्सर स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन रहता है O पढ़ना है या A पढ़ना है। अभी देखते हैं हम लोग। अब देखिए, इसे ये वाली साउंड में पढ़ना है अ या A, इसका कंफ्यूजन दूर करते हैं हम लोग।
अगर आप लोग सेंटेंस में पढ़ रहे हैं तो अ पढ़ेंगे। जैसे ये वाला एक सेंटेंस है तो इट्स ए पेन कभी नहीं कहेंगे आप कहेंगे इट्स अ पेन, इट्स अ पेन, इस तरह से इसे ये पढ़ेंगे आप लोग। या इन अ मिनट आई कम, 1 मिनट में मैं आऊँगा, तो इसे पढ़ेंगे आप लोग, ठीक है। अगर सेंटेंस में किसी बात पर आप लोग जोर देना चाहते हैं, स्ट्रेस देना चाहते हैं, तब आप लोग इसे ए पढ़ सकते हैं। जैसे आप अपने दोस्त को कह रहे हैं कि मैंने एक शेर देखा और वो कह रहा है कि जाओ तुमने नहीं देखा, तो आप उसे इंसिस्ट करेंगे, आप जोर देकर कहेंगे। किस तरह से कहेंगे आप लोग? आप कहेंगे आई सॉ ए लायन, ए लायन, ए लायन। लेकिन किस सूरत में, कब? जब आप अपने वर्ड्स पर बहुत सारा जोर दे रहे हैं, स्ट्रेस दे रहे हैं। जनरली ऐसी बात तो नहीं करते ना हम लोग एक सरासरी बात करते हैं, तो वैसे में आप कहेंगे आई सॉ अ लायन, इस तरह से। तो याद रखें, इसे सेंटेंसेस में क्या कहना है? कहना है। तो फिर ए कब कहेंगे आप लोग? अगर आप ABCD पढ़ रहे हैं तो कहेंगे आप, यानी स्पेशली ए की बात कर रहे हैं तो उसे ए कहेंगे। अब ऐसे तो नहीं पढ़ सकते ना आप लोग के OBCD OBCD, ये तो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप सेपरेट लेटर्स पढ़ रहे हैं तो ABCD इस तरह से पढ़ेंगे आप लोग। अदरवाइज इससे हमेशा आप लोगों ने पढ़ना है। और कभी आप लोगों को वर्ड्स पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देने की ज़रूरत आई, तब आप इसे कहेंगे आई सॉ ए लायन, इस तरह से, ठीक है। और सिंपली ए नहीं कहेंगे उसे पढ़ते हैं हम लोग कुछ इस तरह से, ठीक है। ए रफ लगता है, ए ये थोड़ा सा सही प्रोनाउंसिएशन लगता है। अब देखते हैं हम इसके साउंड्स। ए, इसके अलग अलग 6 साउंड्स हैं, थोड़ा सा क्रिटिकल है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इसकी सबसे पहली साउंड है अ, बिल्कुल हल्के से कहना है आपने अ, जैसे कि आप लोग कहते हैं अबाउट, अबाउट यहाँ पर। तो ये वाला जो ए है, इसकी आवाज़ कैसी निकल रही है? अ की, ठीक है। या फिर आप लोग कहते हैं अगेन, ठीक है। तो इस वाले ए को बिल्कुल लाइटली कहते हैं आप लोग। अगली वाली साउंड है आ की, जैसे स्मॉल। यहाँ पर ए की साउंड जो आ रही है, आवाज़ जो आ रही है, वो कैसी आ रही है? आ, स्मॉल, स्मॉल। या फिर आप कहते हैं हॉल, ठीक है, इट्स अ बिग हॉल, इस तरह से। कभी कभार ए की आवाज़ ठीक ए की आती है, जैसे से, या पैसे देना, इसे आप लोग कहेंगे पे। तो यहाँ पर ये जो ए है, इसकी साउंड कैसी आ रही है? ए की, अ, आ, ए। कभी कभार इसकी साउंड ए की आती है, जैसे एट। इसे आप एट तो नहीं कहते हैं ना, आई एम एट होम, एट होम नहीं होगा, एट होम, एट होम। या फिर बैठा, इसे कहेंगे आप लोग सेट। या चटाई जो होती है उसे आप लोग कहते हैं मैट, या THAT, दैट। ये जो ए है, एट, सैट, मैट, दैट, ये ओ की साउंड है। अगली वाली है ओ, ठीक है। ये बोलने में आपके जो लिप्स होते हैं वो सर्क्युलर होते हैं, बॉल, बॉल, इस तरह से। या आप लोगों ने कहना है कॉल, ठीक है। तो ये ओ साउंड है। सबसे लास्ट में जो ए की साउंड है वो थोड़ी सी ए और थोड़ी सी अ जैसी आती है, जैसे शेयर, शेयर, या केयर, या FARE, फेयर। तो ए, ये वाली साउंड ए की आएगी, ठीक है। देखिए जो लेटर्स हैं 26, वो वॉवेल 5 है और कॉन्सोनेंट्स 21 हैं। तो इन 5 पर ही थोड़ा सा ध्यान देना है। AEIOU है ना, AEIOU, क्योंकि ये जो वॉवेल्स हैं इनकी साउंड्स थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है। बाकी जो है उनकी साउंड्स का ज़्यादा इशू नहीं है। अगले वाला लेटर देखते हैं हम लोग। ये देखिए और बहुत ज़्यादा ध्यान से देखिए, यहाँ पर ये वाला जो लेटर है इसे पढ़ते हैं हम सी, ठीक है। लेकिन इसकी 2 साउंड्स हैं, ठीक है। पढ़ते सी हैं लेकिन उसकी जो साउंड्स हैं 2 अलग अलग हैं। या तो उसे स पढ़ते हैं हम लोग या क पढ़ते हैं। कौन डिसाइड करता है स पढ़ना है या क पढ़ना है? ये 3 लेटर डिसाइड करते हैं, E, I और Y। याद रहेगा आप लोगों को? बोलिए मेरे साथ, EIY, EIY, EIY। अगर ये रहें तो हमें स पढ़ना है। जैसे सेंचुरी है ना, सी के बाद ई आया है तो हमें सेंचुरी स वाली साउंड पढ़ना है। सी के बाद आई आया है तो सर्कल स पढ़ना है। सी के बाद वाई आया है तो हमें स पढ़ना है ना।
क्या याद रखना है आप लोगों को कि सी के फौरन बाद अगर ई आए, आई आता है, वाई आता है, तो आप लोगों को इसकी साउंड स पढ़ना है। ठीक है, एक एग्जांपल आप यहाँ पर दीजिए जिसमें सी के बाद में ई आई या वाई आता हो और इसकी आवाज स की आएगी। अगर ये नहीं है तो सिंपली को पढ़ना है, जैसे क्लियर, ये एक वर्ड है, अब यहाँ सी के बाद एल आया, ई आई और वाई नहीं आया, तो इसे आप लोग बिंदास क ये साउंड से पढ़ सकते हैं। कॉर्नर है ना, सी के बाद ओ आया है, या अगली वाली एग्जांपल आप लोग देखें तो सी के बाद ए आया है, या फिर नेक्स्ट वाली आप लोग देखते हैं तो सी के बाद यू आया है। क्या ये रूल 100% सही है, लागू होता है? असल में क्या होता है, जो एक लैंग्वेज होती है तो वो अलग अलग वर्ड से मिलकर बनती है। ठीक है, जैसे इंग्लिश लैंग्वेज में भी अगर आप लोग देखते हैं तो कुछ वर्ड्स हैं जो हिंदी से आए हैं, कुछ उर्दू से आए हैं, कुछ फ्रेंच से आए हैं, कुछ रशियन से आए हैं, कुछ इटालियन लैंग्वेज से आए हैं। तो जो बाहर से आए हुए वर्ड्स हैं, स्पेशली जर्मन वर्ड्स, उनके लिए कभी कभार ये रूल काम नहीं करता है। ठीक है, बट मोस्टली ये रूल काम करता है। क्लियर? अगले वाला जो हमारा लेटर है वो है जी। कैसे पढ़ेंगे आप? जी, लेकिन इसकी जो साउंड्स हैं दो हैं, या तो ज साउंड है या तो ग साउंड है। फिर एक बार हमारे सामने वही क्वेश्चन है कि इसे ज पढ़ना है या ग पढ़ना है। 3 लेटर्स हैं, ये डिसाइड करते हैं कि आप ज पढ़ेंगे या ग पढ़ेंगे। बोलिए मेरे साथ, ई आई वाई, ई आई वाई, ई आई वाई। अगर जी के बाद ये लेटर्स में से कोई एक आता है तो आपने ज पढ़ना है। देखिए, जी के बाद ई आया है तो आप इसे जेम पढ़ेंगे, ज इस साउंड से पढ़ेंगे जेम। जी के बाद आई आया है तो आप ज इस साउंड से पढ़ेंगे जिराफ, या जी के बाद वाई आया है ये वाला तो आप कहेंगे जिम। ठीक है, कैसे याद रखना है? इफ जी इज फॉलोड बाय ई और आई और वाई, इट्स प्रोनाउंसिएशन इज ज। ओके, और ये नहीं आते हैं तो आपने गो पढ़ना है, जैसे जी ओ गो। ई आई वाई ये नहीं आया है तो आप कहेंगे गो, गेम एंड ग्लास। ये रूल भी मोस्टली काम करता है, 99% काम करता है, लेकिन कुछ वर्ड्स हैं जो कि जर्मन लैंग्वेज से आए हैं, मेहमान है हमारे पास में इंग्लिश में। ठीक है, तो उनके लिए ये रूल काम नहीं करता है, तो वहां पर थोड़ी सी एक्सेप्शन है। मैं आप लोगों को एक एग्जांपल देकर बताता हूं, जैसे कि जी आई वी ई। अब आप कहेंगे इसके बाद आई आया है तो हम इसे जीव कहेंगे, ऐसे नहीं है, क्योंकि कुछ वर्ड्स हैं जो जर्मन से आए हैं, वहां पर ये रूल काम नहीं करता है। अगले वाला लेटर देखते हैं हम लोग। अगले वाला जो लेटर है हमारा वो है ई। क्या पढ़ना है आप लोगों ने? ई। जहां तक इसकी साउंड्स का क्वेश्चन है, 4 साउंड्स है, ई, ए और अ। छोटा वाला जो ई है ये आता है जैसे कि इरेजर, ज्यादा बड़ा नहीं बोलते आप, ई इरेजर इस तरह से नहीं बोलते आप, इरेजर, और इससे ही छोटे वाले ई की साउंड आएगी यहाँ पर। एक और साउंड है इसकी जो कि है अ, है ना, ई रे जर अ। वो वाली साउंड को हम बाद में डिस्कस करते हैं। बड़ा ई आएगा जैसे शी। ठीक है, अगर आप ही, शी, बी ये वाली चीजें बोल रहे हैं तो ई को थोड़ा सा बड़ा बोलना है आप लोगों ने, ही नहीं बोल सकते आप लोग, आपको बोलना है ही, शी, बी, इस तरह से। ई की एक आवाज ए ऐसी आती है, ए। जैसे ये इंटर नहीं है, कई लोग कहते हैं इंटर, एंटर, एग्जिट, एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट, इस तरह से आप लोग कहेंगे। और रेयरली ऐसा होता है, कभी कभार ऐसा होता है कि ई की जो साउंड है वो अ आती है, जैसे यहाँ पर MERCURY, तो मेरक्यूरी नहीं कहेंगे आप, मर्क्यूरी, मर्क्यूरी इस तरह से कहेंगे आप। सेंटेर नहीं कहेंगे आप, टेर नहीं है, टर है, सेंटर, सेंटर इस तरह से। या पेर सेंट नहीं कहेंगे आप, परसेंट, परसेंट। तो 4 अलग अलग साउंड है जो आप लोगों ने याद रखना है। ई जैसे कि इसे, ई जैसे कि शी, ए जैसे कि सेंटर, सॉरी एंटर, और अ जैसे कि आ परसेंट, इस तरह से ये 4 अलग अलग ई की साउंड्स हैं। नेक्स्ट जो हमारा लेटर है वो है आई। कैसे पढ़ेंगे आप उसे? आई, आई। ठीक है, जैसे हिंदी में माँ के लिए कहते हैं आप आई, सेम वैसे ही पढ़ना है। 4 अलग अलग साउंड्स हैं इसकी, अ, ई, आई और आय। अ वाला साउंड देखते हैं, अक्सर स्टूडेंट्स इसे लेकर कंफ्यूज रहते हैं। ठीक है,
उन्हें लगता है ओ साउंड नहीं हो सकता है, लेकिन यहाँ पर देखिए इसे आप फीस्ट नहीं कहेंगे, फर्स्ट, फर्स्ट। तो यहाँ पर आई की जो आवाज आ रही है वो ई नहीं आ रही है, अ है, ठीक है। फर्स्ट शर्ट है ना, आई जो है उसकी फिर एक बार यहाँ पर आवाज कैसी है, अ की है। स्कर्ट या बर्थ, बर्थ, इस तरह से। छोटा वाला जो ई है उसकी आवाज यहाँ पर आएगी, जैसे कि हिट, बिट, ऑबिट या फिर बैंडिट। बैंडिट का मतलब क्या होता है, डाकू, ठीक है, बैंडिट यानी डाकू। तो यहां पर ये जो आई है इनकी आवाज कैसे आ रही है, ई, छोटे ई वाली। कभी कभार इसकी आवाज बड़े ई की निकलती है, जैसे आ, फाइव, आई, फाइव, लाइव, फाइट और नाइट। बहुत कम ऐसा होता है कि इन तीन साउंड्स के अलावा आई की एक चौथी साउंड आए, जैसे एक्सपायर। तो यहाँ पर आय है, आय, फायर, फायर, एक्सपायर, इस तरह से, ठीक है। तो लेटर क्या है, आई है और चार अलग अलग इसकी साउंड्स है। ये वाली थोड़ी सी डिफिकल्ट है, इसे याद रखना कि आई को इस साउंड में भी हम लोग यूज कर सकते हैं। हमारा जो नेक्स्ट लेटर है वो है ओ। कैसे पढ़ना है इसे, ओ, लेकिन इसकी तीन अलग अलग साउंड्स है यहाँ पे। पहली तो इस टाइप की साउंड आती है। कभी कभार क्या होता है, लिखा हुआ तो होता है लेकिन इसकी जो साउंड है बिल्कुल स्लाइट होती है, जैसे वर्क, वर्क। यहाँ पर ओ इस टाइप का साउंड नहीं आ रहा है, आप लोग इसे वोक नहीं कहेंगे, आप कहेंगे वर्क। साउंड है स्वर्ड। स्वर्ड का मीनिंग पता है आप लोगों को, तलवार और वर्ड। इन तीनों एग्जाम्पल्स में, वर्क में, स्वर्ड में और वर्ड में, ओ जो है इसकी साउंड इस टाइप आ रही है, ठीक है। अदरवाइज वरना जो रेगुलर साउंड है ओ का वो ये है, हो, ओ वाला साउंड है, ओ। पूरी तरह से कहेंगे आप ओ, जैसे होप, नो, रोप, ग्लोब या फिर स्कोप, इस तरह से। कभी कभार इसकी आवाज ऐसे आती है, यानी फिर से आपको अपने जो लिप्स हैं उन्हें सर्कुलर करना है, जैसे कि आप कह रहे हैं रॉड, रॉड, या आप कह रहे हैं पॉडकास्ट, पॉडकास्ट, या आप कह रहे हैं नॉड, ठीक है। नॉड का मीनिंग पता है आपको, NOD, नॉड। इसका मतलब होता है सर हिलाना, ठीक है। और शेक का मतलब भी होता है सर हिलाना। तो मान लो आप एक कहानी पढ़ रहे हैं, कहानी में किसी कैरेक्टर ने दूसरे कैरेक्टर से क्वेश्चन किया है, ओके, और दूसरे वाला कैरेक्टर उससे रिलेटेड लिखा है कि शी नॉडेड हर हेड, उसने अपना सर हिलाया। तब आप क्या कंक्लूजन लेंगे, उसने हाँ कहा या उसने ना कहा? क्योंकि सर जब हम लोग हिलाते हैं, अगर ऊपर से नीचे की तरफ हम लोग हिला रहे हैं इस तरह से, तो हमारा यस मतलब होता है ना। लेकिन अगर हम लोग साइड टू साइड अपना सर हिला रहे हैं ऐसे, तो हमारा मतलब नहीं होता है। तो अगर कहीं पर लिखा है शी नॉडेड या ही नॉडेड, कि उसने अपना सर हिलाया, तो आप क्या मानेंगे, उसने हाँ कहा या ना कहा? मैं क्लियर करता हूं, देखिए NOD, नॉड, मतलब सर हिलाना लेकिन ऊपर से नीचे की तरफ। अगर लिखा है शी नॉडेड, मतलब उसने ऊपर से नीचे की तरफ सर हिलाई, हाँ कही। और कहीं पर अगर लिखा है शेक, यानी अपना सर हिलाना, तो उसका मतलब होगा साइड टू साइड, ऐसे। He shook his head, मतलब उसने नहीं कहा, उसने अपना सर नहीं में हिलाया, ठीक है। तो ये जो ओ साउंड है, ओ और ओ, ये तीन अलग अलग इसकी साउंड्स हो सकती हैं। इसके अलावा एक और है डबल ओ, जहां पर आता है उसे उ भी पढ़ सकते हैं आप कुछ केसेस में, जैसे POOR, पुअर, ठीक है। और इसे बड़ा ऊ भी कह सकते हैं आप, जैसे फूट, ठीक है। अब ये धीरे धीरे प्रैक्टिस से आएगा आपको कि डबल ओ रहे तो उसे छोटा ऊ पढ़ना है या बड़ा ऊ पढ़ना है। कहीं पर क्या होता है, इसकी आवाज छोटे ऊ की आती है, ठीक है, और कहीं पर बड़े ऊ की आती है। क्लियर? अगले वाली जो हमारी साउंड है वो है, अगले वाला जो लेटर है वो एस है असल में। कैसे पढ़ेंगे आप, एस, और सो, शो या जो, ये अलग अलग इसकी तीन साउंड्स होती हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि काफ़ी ये लेटर इंग्लिश लैंग्वेज में रिपीट होता है, बार बार आता है। सबसे सिंपल है सो, ये साउंड। सो कब पढ़ेंगे आप लोग, जैसे कि सी, SEEC, यानी कि देखना,
ठीक है। सन यानी सूरज, सम यानी कुछ, और बुक्स यानी किताबें, ठीक है। थोड़ा सा भी अगर आप लोग प्रोनाउंसिएशंस में चूके तो मीनिंग चेंज हो सकता है। जैसे आपने सी के बजाय अगर ये वाला साउंड कह दिया तो ये मतलब हो जाएगा शी, शी यानी वो लड़की के लिए, ठीक है। तो ध्यान देना है कि एस इस लेटर की स साउंड आती है, जैसे सी, सन, सम, बुक्स। कभी कभार इसकी श साउंड आती है, जैसे इसे श्योर कहेंगे आप, श्योर, ठीक है। श्योर, ठीक है। आर को बिल्कुल लाइट कहना है आपने। मैंशन, फिर से श की आवाज आई, मैंशन मतलब बहुत बड़ा घर। प्रेशर, यहाँ पर भी श की आवाज आई। और कभी कभार ऐसा होता है कि एस की जो आवाज आती है, जो साउंड आती है, वो ज की आती है। ये ज है, यहाँ पर टिम्ब देख रहे हैं आप। अगर सिर्फ इस तरह से लिखें हम लोग तो इसे जो पढ़ेंगे, ठीक है, ये वाला। लेकिन यहाँ पर एक बिंदु है, एक पॉइंट है, इसकी वजह से हम इसे जो पढ़ेंगे। तो ये फ्यूजन है, इससे अलग है, इससे भी अलग है। जो ये साउंड आपने क्रिएट करना है, बनाना है। फ्यूजन, रीजन, नॉइज एंड वर्जन, वर्जन, इस तरह से ये अलग अलग साउंड्स स की हैं। स से मुझे एक बात याद आई है कि सी से रिलेटेड हमने दो साउंड्स पढ़े थे, एक था को और एक था सो। सी की एक और आवाज आती है शो। कब आती है? जैसे कि आप लोग बोल रहे हैं ओशन, ठीक है, ओशन यानी समंदर। तो यहां पर सी का जो साउंड है वो श आएगा, क या सो नहीं आएगा, ठीक है। अगला वाला हमारा इंपॉर्टेंट लेटर है, एक्चुअली एक वॉवल है। मैंने बताया था आप लोगों को ए, ई, आई, ओ, यू, ये 5 जो हैं तो वॉवल्स हैं। यू कैसे पढ़ना है? यू, लेकिन इसकी 4 अलग अलग साउंड्स हैं। पहली तो यू है जो इसकी एक्चुअल साउंड है, जैसे कि यूनिवर्सिटी, यूनियन और यूनिटी, ठीक है। कैसे कहेंगे आप? यूनिवर्सिटी, यूनियन और यूनिटी। कभी कभार इसकी आवाज यो आती है, जैसे प्योर, प्योर या फिर श्योर, यो, ये वाला साउंड आएगा। कभी कभार ऐसे भी पढ़ते हैं, ऐसे जैसे थंडर, थंडर, बडी, डक और लक। बिल्कुल हल्का सा कहना है आप लोगों ने, ठीक है। और उ इस टाइप साउंड आता है, जैसे कि बुल, फुल, पुश, पुट। इन वर्ड्स में उ ये वाला साउंड यहां पर क्रिएट होगा, पुट, फुल, बुल, ये वाले वर्ड्स में, ओके। नेक्स्ट जो हमारा लेटर है वो है एक्स। क्या है? एक्स। साउंड्स 3 है। स, स, हल्का सा क बोलना है आपने और उसके बाद में स बोलना है, जैसे कि आप कहते हैं मिक्स, फिक्स या बॉक्सिंग, ठीक है, बॉक्सिंग, इस तरह से। तो पहली जो मेन साउंड है, जो इंपॉर्टेंट साउंड है वो स है, थोड़ा सा क और बाकी का स। उसके बाद ज, ये साउंड आता है। अगर आप लोग उर्दू जानते हैं तो ये 3 नुक्ते वाला जो ज होता है, जो कि जेरोक्स में इस्तेमाल करते हैं आप, है ना, इस तरह से लिखते हैं ना, जेरोक्स। तो ये जो साउंड है ज का वो यहां पर आएगा, जैसे कि जेरोक्स और जाइलम, 3 नुक्ते वाला ज। और थोड़ा सा ग और जो, ये वाला साउंड भी क्रिएट होता है। कंफ्यूज नहीं होना है, ये क के साथ सो है, जैसे मिक्स, मिक्स, और ये ग के साथ जो है, जैसे एग्जाम, एग्जाम नहीं है, ये एग्जाम, या आप कहते हैं एग्जॉस्टेड, एग्जॉस्टेड। ये देखिए टेड नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दें आप, TED ये जो होता है ना, तो बच्चे इसे टेड कहते हैं, टेड, टेड नहीं है, इसे इस तरह से पढ़ना है, टेड, टेड, एग्जॉस्टेड, ई साउंड से पढ़ना है इसे, ठीक है। मिसाल के तौर पर ये है हमारे पास में, इसे वांटेड नहीं बोलना है, ठीक है, टेड बोलना है, वांटेड, वांटेड, इस तरह से। तो एग्जाम, एग्जॉस्टेड और एग्जीबिशन, एग्जीबिशन यानी नुमाइश और एग्जॉस्टेड यानी थका हुआ। तो याद रखेंगे आप लोग, पढ़ते एक्स हैं, साउंड स जैसे कि मिक्स, ज जैसे कि जेरोक्स और ज जैसे कि एग्जाम। नेक्स्ट वाला लेटर देखते हैं। हमारे जो अगले लेटर्स हैं मोस्टली कॉन्सोनेंट्स बचे हैं। अब ये कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा इन पर आप एक एक बार ध्यान दें तो आप लोग इन्हें आराम से समझ सकते हैं। ये वाला लेटर जिसे आप पढ़ेंगे बी,
और ब ये साउंड क्रिएट होती है। कैसी साउंड क्रिएट होती है? ब, जैसे कि बड, बड यानी कली, है ना। अ बर्ड टर्न्स इनटू अ फ्लावर, एक कली बाद में फूल बनती है। जैसे कि बॉल, जैसे कि बैंक। ये वाला लेटर है, इसे पढ़ेंगे डी, जैसे डे, डे। डे पर रुकना नहीं है आपने, डे पर, ई पर रुकना है आपने, ठीक है। देखिए डे थोड़ा रफ लगता है, डे थोड़ा सा अच्छा लगता है, ठीक है। डे, टैम एंड डबल। और ये वाला जो साउंड लेटर है, इसे एफ पढ़ेंगे आप, और साउंड फो की आती है, फो की, ठीक है। लिप मूवमेंट कैसी होगी आपकी? आपका जो अपर लिप है वहां पर आपके लोअर टीथ टच करेंगे इस तरह से, ओके। क्या कहना है आप लोगों ने? फ, फ, जैसे कि फर्स्ट, फर्स्ट, फास्ट, ऐसे फर्स्ट, फ्रेंड या फॉर, ओके। नेक्स्ट साउंड्स देखते हैं हम लोग। अगली वाली जो हमारी साउंड्स हैं, जो हमारे लेटर्स हैं, उन्हें देखते हैं हम लोग। इसे पढ़ना है एच, ठीक है। ह ये साउंड आती है, जैसे कि हैप्पी, हाउस या हॉर्स, हैप्पी, हाउस या हॉर्स। अब यहाँ पर ध्यान देने जैसी बात यह है कि ये डबल पी है। इसे देखकर जो स्टूडेंट्स हैं, जो बिगिनर्स हैं, जो लर्नर्स हैं, वो ज़्यादा स्ट्रेस देकर बोलते हैं हैप्पी, हैप्पी। इतना स्ट्रेस नहीं देना है। याद रखो, अगर आप लेटर्स की, साउंड्स की ओवर स्ट्रेसिंग करोगे तो आपका जो नेचुरल फ्लो है वो बाकी नहीं रहेगा, है ना। आई एम हैप्पी इस तरह से कहेंगे तो टुकड़े लगेगा। अगर आप कहेंगे आई एम हैप्पी, आई एम हैप्पी, तो आप ज़्यादा हैप्पी लगोगे, ठीक है। असल में क्या होता है, अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो उसमें आधे का कंसेप्ट होता है, ठीक है। जैसे आपको मम्मी लिखना है तो आधा मुंह और उसमें पूरा मुंह मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चे क्या करते हैं, स्ट्रेस देते हैं मम्मी इस तरह से। या आप अगर उर्दू मीडियम से हैं तो उर्दू मीडियम में तजदीद का कंसेप्ट होता है, ठीक है। तजदीद किसे कहते हैं? इस तरह का एक सिंबल होता है, एक लोगो होता है। जैसे आपको लिखना है उल्लू, तो आप उल्लू लिखते हैं और यहाँ तजदीद देते हैं। इस सिंबल की वजह से जिस भी वर्ड पर, जिस भी लेटर पर यह सिंबल रहा, उसे हम जोर से पढ़ते हैं, जैसे उल्लू, ठीक है, इस तरह से। तो उर्दू मीडियम या हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें क्या लगता है, ये डबल पी है तो इसे भी जोर से बोलना है हैप्पी। ऐसे नहीं है, यहाँ पर थोड़ा सा राइजिंग इंटोनेशन है। ये राइजिंग इंटोनेशन यानी उस वर्ड को थोड़ा, बस उस लेटर को, उस साउंड को थोड़ा सा आपने जोर से कह देना है, हैप्पी, इस तरह से, ओके। ये वाला जे है, जो साउंड आती है, जैसे कि जॉब, जोकर, जंगल। ये वाला के है, साउंड क आती है, जैसे कि काइट, किलोमीटर और लुक। मीटर की स्पेलिंग देखकर आप लोग कंफ्यूज्ड ना हो। असल में कुछ स्पेलिंग्स ब्रिटिश इंग्लिश में अलग हैं और अमेरिकन इंग्लिश में अलग है, थोड़ा सा डिफरेंस होता है, स्लाइट डिफरेंस होता है। ये वाला एल है, साउंड आती है लो, जैसे कि बिल, टॉल एंड लुक। ये वाला एम है, साउंड म आती है, जैसे कि मैन, मून एंड मी। ये वाला एन है, साउंड नो आता है, जैसे नर्व, नॉर्थ एंड न्यू। ये वाला पी है, साउंड प आता है, जैसे कि कप, राइस, एप्पल, एप्पल, है ना। हैप्पी वाली एग्जांपल याद रख सकते हैं आप लोग। एप्पल नहीं कहना है, एप्पल, इस तरह से आप लोग कह सकते हैं। रिमेनिंग साउंड्स देखते हैं हम लोग। बची हुई साउंड्स को, बचे हुए लेटर्स को देखते हैं हम लोग। इसे आप लोग पढ़ेंगे क्यू और साउंड आएगी क, जैसे कि क्वीन यानी रानी, क्वियर यानी अजीब। अगर आपको कोई अजीब चीज दिखे तो आप लोग उसे क्वियर कह सकते हैं, क्वियर, जैसे कि क्यूफ, क्यूफ यानी लाइन, ठीक है। ये वर्ड को थोड़ा सा ध्यान से देखिए, स्पेलिंग है क्यू यू ई यू ई, लेकिन सिर्फ क्यू पढ़ा जाता है, बाकी सब कुछ साइलेंट है इसमें। मुझे नहीं लगता इंग्लिश लैंग्वेज में कोई ऐसा वर्ड है जिसमें इतने सारे लेटर्स साइलेंट हो और सिर्फ एक को आप लोग पढ़ते हैं। पहले वाले को पढ़ना है बस, क्यूफ, और उसका मतलब होगा लाइन, ओके। एक और चीज, जनरली आप देखेंगे क्यू जब भी आता है उसके बाद यू आता है, दोनों की फ्रेंडशिप है, दोनों की जोड़ी है, बराबर है। शायद ही इंग्लिश लैंग्वेज में कोई ऐसा वर्ड होगा जो क्यू के बाद में यू ना रखता हो, जिसमें क्यू के बाद यू ना आता हो। मेरी कंप्लीट स्टडी तो है नहीं, बट मेरे पढ़ने में तो नहीं आया है जहां पर क्यू हो और बाद में यू ना आए। देखिए आप लोग, क्यू के बाद यू है, क्यू के बाद यू है, क्यू के बाद यू है। इसे पढ़ना है आर, ये साउंड आता है, जैसे कि रैबिट,
नोज और रॉट। उसमें भी ये याद रखना है कि अगर स्टार्ट में ये आए तो इसे पढ़ते हैं, बीच में कहीं आए तो उसे हम लोग बहुत लाइटली कहते हैं। जैसे आपको बोलना है नॉर्बिट, तो आप रो नहीं कहेंगे, उसे हटा देंगे आप, नॉबिट, नॉबिट, इस तरह से आप लोग कह सकते हैं। ये वाला टी है, इसे पढ़ते हैं जैसे टॉर्च, ट्री एंड टू। ये वाला वाई है, य की आवाज आती है इसकी, कैसी आवाज आती है, य। पढ़ते क्या है इसे, वाई, और साउंड है य की, जैसे येट यानी फिर भी, येल यानी चिल्लाना। कोई आप पर चिल्ला रहा है तो आप कह सकते हैं एक्सक्यूज मी, डोंट येल एट मी, प्लीज मेरे ऊपर मत चिल्लाओ, यस, ठीक है। ये वाला जेड है, ज, ठीक है। अक्सर जो बच्चे हिंदी या मराठी मीडियम से होते हैं उनके मुंह से सुना हूं मैंने जेड, ये ज साउंड नहीं है, ठीक है, ज साउंड है, जेड, जेड, इस तरह से कहना है आपने। जैसे कि आप लोग जू कहेंगे, जूलॉजी कहेंगे या बज कहेंगे, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, इस लेक्चर में हम लोगों ने देखा जो 26 लेटर्स हैं, जो 26 अल्फ़ाबेट्स हैं, उनकी अलग अलग क्या साउंड्स आएगी, और ये भी देखा हमने कुछ पर्टिकुलर लेटर्स की कोई एक साउंड कब आती है और दूसरी वाली साउंड कब आती है। और एक्चुअली यही आप लोगों का होमवर्क है। जो आपका एक लेटर है सी, आपको कहना है कि इसे स कब पढ़ेंगे और क कब पढ़ेंगे। जो लेटर है जी, आपको बताना है ज कब पढ़ेंगे और ग कब पढ़ेंगे। ये चीज़ें आपने कमेंट में मुझे मेंशन करना है कि सी की आवाज़ स और क कब आएगी, जी की आवाज़ ज और ग कब आएगी। लेक्चर्स हमारे अच्छे हैं, अगर आप लोग इन्हें पसंद करते हैं तो कम से कम अपने 2-3 दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक और कमेंट करें इन्हें। चैनल हमारा अगर आपको लगता है कि वर्थी है, इम्पोर्टेंट है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। टिल देन, थैंक यू फॉर बीइंग विद अस हियर एट JFE Java's English for you।